हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप यार बहुत ही बढ़िया होंगे। और जैसा कि हमारे सामने है एक ड्यूक 250, तो जो साउंड आप सुन रहे हो वो साउंड मैं आपको बताऊंगा कि मतलब कौन सा है। तो पहले इस साउंड को सुनो कि मतलब कैसा है साउंड। तो ये देख सकते हो, इतना बेसिक साउंड को समझ में आ रहा है मतलब यानी कि किस बाइक का और कौन सा हो सकता है, कौन सा लगा होगा और किस तरीके से लगा है। और मतलब यानी कि हम इसको एक नॉर्मल साउंड कैसे बना सकते हैं, ज़्यादा लाउड ना हो और ज़्यादा मतलब यानी कि ना हो पाए ज़्यादा, मतलब भाई हमारे है ना ज़्यादा पुलिस भी ना पकड़े इस साउंड पे। तो ये साउंड हम कैसे बना सकते हैं, वो चीज़ है। और गाड़ी का बढ़िया पिकअप जा रहा है यार, गाड़ियाँ खींच रही है गाड़ी तो अच्छी से। तो देखते हैं एक मतलब यानी कि हम यानी कि खींच के देखते हैं कैसा क्या परफॉर्मेंस है इस एग्जॉस्ट के साथ। तो आप लोग को यार साउंड आ रहा होगा तो बताना मुझे कैसा लग रहा है साउंड। बढ़िया मतलब आ तो रहा ही होगा, मतलब यानी कि कैसा बेसी साउंड आ रहा है। काफ़ी बेसी साउंड है। मैं आपको एक जगह यानी कि अभी रोक के बता भी दूंगा कि मतलब कितना बढ़िया साउंड है इस बाइक का। तो वो चीज़ ज़रूर से देखना यार, और बहुत ही मज़ा आने वाला है। देखो अभी बाइक यानी कि हम नॉर्मल ड्राइव कर रहे हैं और जब थोड़ा सा रश करेंगे तभी मज़ा आएगा इस साउंड का। ये है ना बढ़िया। वाह यार बढ़िया है। बाकी यार अच्छी हैंडलिंग होती है इस बाइक पे, तो ये चीज़ बढ़िया लग रही है हमें तो। हो बढ़िया साउंड लगा कि नहीं यार गाइस, आप लोग ये ज़रूर बताना। और अभी हम आपको दिखाएंगे। बढ़िया साउंड है, बढ़िया है भाई, बढ़िया है, एक नंबर चीज़। आज गवर्नमेंट क्यों घूम रही है भाई? संडे है क्या इसलिए? मज़ेदार। जय श्री राम सीताराम साधु जी। ना आप लोगों को अब यानी कि दिखाने की बारी आ गई है कि हमारे पास क्या ही साउंड है और कैसा है, तो उसको हम आपको दिखाते हैं। तो आप इस चीज़ को देखो। तो ये हमारा लगा है एक्रापोविक R1M का एग्जॉस्ट। तो यानी कि ये देख सकते हो कितना बढ़िया, और वो भी विदाउट मतलब यानी कि हमारा कैटलिटिक हट है, मतलब अंडर बेली हटा के भी नहीं लगाया, नॉर्मल लगाया भाई ने। तो इसका साउंड सुन सकते हो जैसा कि ये चीज़ सुन रहा हो, मतलब कितना मस्त बेसी साउंड आ रहा है इसके बाद। और ये रही हमारी बाइक, तो कितनी बढ़िया लग रही है अभी। और नॉर्मल साउंड के साथ एक अच्छा बेसी साउंड मिलने वाला है। तो हम चलते हैं इसको लेके, बढ़िया सा एक राइड लेते हैं। तो कैसा रहेगा राइड, चलो लेट्स टेस्ट। मैं सारी चीज़ों को बहुत जल्दी नोटिस करता हूँ यार।
यार रश मिल जाता है ना थोड़ा सा भी तो प्रॉब्लम होता है यार, हम गाड़ी पुल नहीं कर पाते हैं, तो फिर भी हम कोशिश करते हैं पुल करने की। तो अभी देख सकते हो हमें कैसे कैसे पुल करना पड़ता है। वो देख रहे हो बस वाले को कितना खतरनाक निकाला है यार। बाकी साउंड यार आप लोग को कैसा लग रहा है बताना ज़रूर से, बढ़िया साउंड मिलने वाला है यार। देखो भाई है ना पलट के देखना चाह रहा है कौन सी बाइक है ये, समझ रहे हो मतलब इसका मीनिंग समझ में आता है ना कि मतलब क्यों इंसान पलट के देखना चाहता है। हाँ भाई गाड़ी स्विंग करती है यार भाई। नेकेड बाइक में एक बड़ी चीज़ है कि बाइकें है ना बहुत जल्दी स्विंग करने लगती है यार हवा के उससे। देख रहे हो कितना गंदा उचका रही है यार ये सस्पेंशन कितने बढ़िया लग रहा है, अभी उचक रहे हैं बढ़िया से। ओए होए बड़ी मज़ा आ गई, बड़ी मज़ा आ गई, बड़ी मज़ा आ गई। ये बात अब हमें है ना टर्न लेना है तो हम सोच रहे हैं इधर ही से टर्न ले लेते हैं भाई, क्यों घुसे उतना आगे तक, कौन जाएगा, यही से टर्न क्यों ना ले लिया जाए। देखा उतना कौन जाता है यार। ओ बच्चे इसका मतलब कि समझ सकते हो आप लोग, आप खुद ही समझदार हैं इतने कि मतलब यानी कि साउंड क्या मतलब दे रहा होगा। तो आप लोग को भी प्रेफर कर सकता हूँ मैं ये चीज़ कि मतलब आप भी लगा सकते हो विदाउट बैंड पाइप। तो विदाउट बैंड पाइप बहुत अच्छा होगा यार कि देखो हम पुलिस से भी बचेंगे और हमारा एक नॉर्मल साउंड भी यानी कि आता है, तो ये चीज़ सही है ना। तो ऐसा ही होना चाहिए। ये हुई ना बात। तो गाइस देख रहे हो जैसा कि हमारे पास बाइक जो है इस बाइक का साउंड ये है, ये साउंड हो गया। और बाइक कैसी लग रही है ये ज़रूर से बताना, और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, और उसके बाद यार कमेंट करके ज़रूर बताना कैसी लगी ये वीडियो। तो मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट वीडियोस पे। ओके तो बाय।